हेलो फ्रेंड्स, मैं बोलूँ दास और आप लोग देख रहे हैं राम ट्रेंड्स। तो आज एक वीडियो लेकर हाजिर हूँ जो कि मेरे पास एक सेट आया हुआ है जो कि इस पे हमारा ऑडियो प्रॉब्लम है। ठीक है, तो इसको हम किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, तो आपने इस आईसी को लगा के भी चेक कर लिया तो तब भी नहीं आ रहा है ऑडियो, तो आपका इस आईसी का झंझट को छोड़ दीजिए। आप ये वाला 5 वोल्ट वाला सर्किट जो है इसको यूज़ कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। ठीक है, तो इसको यहाँ पर 5 वोल्ट इनपुट कराना है और यहाँ पर से RL को आउट करना है। ये बड़ी 2 स्पीकर है, लेफ्ट साइड राइट साइड। ठीक है, तो यहाँ से हमको जो RL का कनेक्शन है ये आपको कहाँ पर देना है, यहाँ पर जो हेडफोन के कनेक्शन जो यहाँ पर आउट होता है। ठीक है, ये हेडफोन कनेक्शन जो आउट होता है यहाँ पर कनेक्शन देना है, तो आपका इसका ही वॉल्यूम कंट्रोल होगा। अगर अपने ऑडियो को डायरेक्ट कर देते हैं यहाँ से तो अब आपका ये क्या करेगा, वॉल्यूम को कंट्रोल नहीं करेगा। तो ये हेडफोन के कनेक्शन से आपको ऑडियो दे देना है। तो यहाँ से मैंने ऑडियो RL को दे दिया हूँ। ठीक है, और 5 वोल्ट को यहाँ से कनेक्ट किया हूँ, यहाँ से 5 वोल्ट कनेक्ट किया हूँ। तो ये 5 वोल्ट, यहाँ से ग्राउंड को हमने यहाँ से कनेक्ट कर दिया हूँ। ठीक है, तो ये ट्रिक आप किसी पे भी आजमा सकते हो। आपको हेडफोन के जो कनेक्शन है यहाँ पर RL को दे देना है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा इनपुट, हमने यहाँ पर किया हूँ अभी का। ठीक है, अभी अपने HDMI पे भी साउंड आ जाएगा, आपको यहाँ पर भी साउंड आ जाएगा। आप कोई भी यहाँ पर इनपुट कीजिए सेक्शन, आपका हेडफोन से आउट होगा कनेक्शन ऑडियो, तो आपका वॉल्यूम इसी कीपैड से ही कम हो जाएगा टीवी का। ठीक है, तो आपका अगर यहाँ पर हेडफोन पे कनेक्शन देने से ऑडियो RL को देने से नहीं आ रहा है साउंड, तो आपको किसी एक को चॉइस करना पड़ेगा, या तो AB को ही रखना पड़ेगा। AB से यहाँ से डायरेक्ट को साउंड को एक्स्ट्रा एम्पलीफायर करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये तो हो गया सिस्टम। ठीक है, तो अभी मैं सुन रहा हूँ तो आप लोग साउंड इस हेलो भाई, जो अभी ये साउंड आ रहा है ये इसका है, ये स्पीकर है यहाँ पर। ठीक है, ये तो थोड़ा आसान तरीके से सर्किट को यूज़ करना है। ठीक है, तो इस सर्किट को लगा के आपको बहुत ही आसान तरीके से कोई भी ऑडियो से आउट करा सकते हो। ठीक है, तो मेरी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर से किसी साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूले। ठीक है, तो अगली वीडियो को लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करके रखिए।